ممتاز عالم دین اور جامعہ بنوریہ کے محتم مفتی نعیم کراچی میں انتقال کر گئے. وہ عارضہ قلب میں مبتلا تھے. صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی، وزیر اعظم عمران خان، آرمی چیف قمر جاوید باجوا اور گورنر سندھ سمیت وفاقی وزراء اور سیاسی شخصیات کا ممتاز عالم دین مفتی نعیم کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار. مرحوم کے بلندی درجات اور لواحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا. اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بڑی خبر. حکومت کا بین الاقوامی پروازوں کے لیے آج سے فضائی حدود جزوی طور پر کھولنے کا فیصلہ. اقدام خاص طور پر سمندر پار پاکستانی افرادی قوت کے لیے سہولت کے لیے کیا گیا ہے جو کرونا وبا سے بہت متاثر ہوئے. واپس آنے والوں کو ہر ممکن سہولت فراہم کریں گے. وزیر اعظم عمران خان کا ٹویٹ. چینی انکوائری رپورٹ پر حکم امتناع ختم. اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکومت کو شوگر ملز کے خلاف کارروائی کی اجازت دے دی. قانون کے مطابق وفاق کے پاس احتساب آرڈیننس کے تحت نیب کو ریفرنس بھیجنے کا اختیار ہے. عدالت عالیہ. بلوچستان کا آئندہ مالی سال کا 4.65 خرب روپے سے زائد کا بجٹ اسمبلی میں پیش. ترقیاتی پروگرام کے لیے 1.18 خرب 25 کروڑ مختص. جاری اسکیموں کے لیے 60.87 کروڑ اور نئی اسکیموں کے 57 ارب روپے رکھے گئے. صوبے کو آئندہ مالی سال میں ریونیو کی مد میں 3.67 خرب روپے سے زائد آمدنی متوقع. صوبائی وزیر خزانہ میر ظہور بلیدی. ملک بھر میں 20,75,000 ایکڑ رقبے پر ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے آپریشن مکمل. بہتر نتائج کے لیے آرمی کے ہیلی کاپٹرز کا بھی استعمال. آنے والے دنوں میں ایران اور عمان سے ٹڈی دل کے نئے حملے کا خدشہ. تلفی کے لیے استعداد کار بڑھا رہے ہیں. وفاقی وزیر سید فخر امام کی میڈیا سے گفتگو. پاکستان میں کرونا کیسز کا گراف تیزی سے بلند. گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 6,604 افراد میں وائرس کی تصدیق. تعداد 1,71,667 تک جا پہنچی. مزید 153 افراد جان کی بازی ہار گئے. مجموعی طور پر 3,382 اموات. 63,504 صحت یاب. کرونا وبا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے لاہور کے 50 سے زائد علاقے سیل. لوگوں کو صرف انتہائی ضرورت کے تحت گھروں سے باہر آنے کی اجازت. لاک ڈاؤن والے علاقوں میں اسپرے آکسیجن سلنڈر کی ذخیرہ اندوزی کے خلاف صوبے میں دفعہ 144 نافذ. وزیر اعلی سردار عثمان بزدار. سندھ میں تعلیم اور ٹرانسپورٹ کی بہتری کی کوششیں. ایشین ڈیولپمنٹ بینک پاکستان کو 35.90 کروڑ فراہم کرے گا. اسلام آباد میں معاہدے پر دستخط. کراچی کے 6 اضلاع کے مختلف یوسیز میں لاک ڈاؤن جاری. صوبے میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 2,190 نئے کیسز. وزیر اعلی سید مراد علی شاہ کی وائرس سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل کرنے کی اپیل. نہتے کشمیریوں پر بھارتی مظالم کا سلسلہ جاری. ضلع کلگام میں ایک اور نوجوان شہید. 3 روز کے دوران شہید ہونے والوں کی تعداد 9 ہو گئی. دنیا بھر میں کرونا سے متاثرہ افراد کی تعداد 88,47,000 سے تجاوز کر گئی. 4,64,000 سے زائد اموات. 43 لاکھ افراد صحت یاب.
अमरीका में मुतासर अफराद की तादाद 23 लाख से तजावज कर गई, 1,21,000 से ज्यादा हलाकतें। आज सूरज ग्रहण होगा। पाकिस्तान के बेशतर इलाकों में सूरज 90% चांद के पीछे छुप जाएगा। सूरज ग्रहण सुबह 8 बजे शुरू होगा और 2:35 पर खत्म होगा। पाकिस्तान में रिंग ऑफ फायर का नजारा सखर से गवादर तक किया जा सकेगा। सूरज ग्रहण को बगैर फिल्टर के बराह रास्त देखना आंखों के लिए इंतहाई मुश्किल हो सकता है। माहिरीन और पीसीबी का ऑलराउंडर शुएब मलिक को दौरा इंग्लैंड के लिए खसूसी रियायत देने का फैसला। शुएब मलिक गुज़श्ता 5 माह से अपने अहले खाना से नहीं मिल पाए। अहले खाना के साथ वक्त गुजारने के बाद वो 24 जुलाई को कौमी टीम को इंग्लैंड में ज्वाइन करेंगे। पाकिस्तानी टीम 28 जून को मैनचेस्टर रवाना होगी। अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज पर आप देख रहे हैं खबरनामा और मैं हूं मनाजिर हुसैन। मैं हूं सदफ अली खान। स्पोर्ट्स न्यूज के लिए मैं आपके साथ हूंगा मोहम्मद अनीस। नाज़रीन हेडलाइंस आपने जाने, बढ़े की खबरों की तफसीलात की तरफ। आपको बताएं कि जामिया बनूरिया के मुहतमम और मारूफ आलम दीन मुफ्ती मोहम्मद नईम कराची में रजाए इलाही से इंतकाल कर गए। तर्जुमान जामिया बनूरिया के मुताबिक वो दिल के आरजे में मुब्तला थे, ताहम अचानक उनकी तबीयत खराब हुई। उन्हें अस्पताल लेकर जाया जा रहा था कि वो रास्ते में ही खालिक़े हकीकी से जा मिले। मुफ्ती नईम 1955 में पैदा हुए, उनकी उम्र 65 बरस थी। मुफ्ती नईम जामिया बनोरिया आलमिया कराची के बानी थे। उन्होंने दीनी तालीम के लिए इंतहाई कम वसाइल से मदरसे की बुनियाद रखी। मुफ्ती नईम के इल्म दानिश के बायस आज इस मदरसे का शुमार जदीद मजहबी और दुनिया की एक बड़ी मादरे इल्मी में किया जाता है। उलूम इस्लामी के फरोग के लिए आपकी खिदमात तादेर याद रखी जाएगी। आपकी इस दरगाह दरसगाह से मुल्क और बैरून मुल्क हजारों तालिब इल्म मुस्तफीज हुए और इस दरसगाह को आलमी सतह पर शोहरत हासिल हुई। मुफ्ती मोहम्मद नईम बेशुमार मौके पर फिकह समेत दुनियावी उमूर में भी गाहे बगाहे अवाम की सरपरस्ती करते रहे। वह मुतअद्दिद अखबारात में सीरत के उनवानात के साथ साथ इस्लामी व माशरती मसाइल पर अपना कलम इस्तेमाल करते रहे, जबकि कौमी सतह पर मुतअद्दिद मौके पर उन्होंने अफहाम व तफहीम का रास्ता इख्तियार करने की तजवीज दी। मुफ्ती साहब मुतअद्दिद किताबों के मुसन्निफ होने के साथ साथ हदीस और तफसीर कुरान के उलूम में भी इंतहाई मोतबर मकाम रखते थे। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी, वजीर आजम इमरान खान, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर, गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल और वजीर आला सिंध मुराद अली शाह समेत विपक्षी वुजरा और सियासी शख्सियात ने मुमताज आलम दीन के इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार और मरहूम के बुलंदी दर्जात और लवाहिकीन के लिए सब्र जमील की दुआ की है। मुख्तलिफ मजहबी और सियासी जमातों की जानिब से मुफ्ती मोहम्मद नईम की खिदमात पर खराज अकीदत और गमजदा खानदान से ताजियत का सिलसिला जारी है। मजीद खबरों की जानिब बढ़ते हुए यहां आपको बताएंगे कि हुकूमत ने बैन अलाक़वामी परवाजों के लिए आज से मुल्क की फजाई हदूद जुज़वी तौर पर खोलने का फैसला किया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने ट्वीट में कहा कि ये इकदाम खास तौर पर समंदर पार पाकिस्तानी अफरादी क़ुव्वत की सहूलत के लिए किया गया है जो कोरोना वबा से बहुत मुतासर हुए हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि समंदर पार पाकिस्तानियों ने बहुत हौसले से काम लिया है और हमें उन पर फख्र है। वज़ीर आज़म ने कहा कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की वापसी पर खैर मकदम करते हैं, हुकूमत उनको हर मुमकिन सहूलत फराहम करेगी। वज़ीर आज़म ने वबाई सूरत हाल में अपने जरूरतमंद हम वतनों की इमदाद के लिए बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के मुखेराना किरदार को सराहते हुए कहा कि ऐसी बहुत सी मिसालें मौजूद हैं जहां ओवरसीज पाकिस्तानी कम्युनिटी ने मुश्किल वक्त में हम वतनों की दिल खोल कर मदद की। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने चीनी इंक्वायरी कमीशन की तश्कील दुरुस्त करार दे दी है।
इसके बाद हुकूमत को शुगर इंक्वायरी कमीशन की रोशनी में कार्रवाई जारी रखने की इजाजत मिल गई है। इस हवाले से मुख्तसर फैसला इस्लामाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस अथर मिनल्ला ने सुनाया। फैसले में कहा गया है कि कानून के मुताबिक एहतसाब ऑर्डिनेंस के तहत विफाक के पास नैब को रेफरेंस भेजने का इख्तियार है और चीनी इंक्वायरी रिपोर्ट से शुगर मिल्स मालिकान के बुनियादी हकूक मुतासर नहीं हुए। फैसले के मुताबिक काबीना ने 21 मई को कमीशन की रिपोर्ट का कानून के मुताबिक जायजा लिया। बलोचिस्तान का आइंदा माली साल के लिए 87 अरब के खसारे का बजट पेश कर दिया गया। बजट का कुल हजम 4,65,00,000,000 रुपए से जायद है, जिसमें गैर तरक्याती अखराजात के लिए 3,09,00,000,000 जबकि तरक्याती अखराजात के लिए 1,18,00,000,000 रुपए मुख्तस किए गए हैं। तफसीलात सरफराज शेख से। बलोचिस्तान असम्बली का इजलास स्पीकर अब्दुल कुदुस बजंजो की सदारत में शुरू हुआ। इजलास के दौरान सूबाई वजीर खजाना जहूर बुलेदी ने आइंदा माली साल 2020-21 के लिए 465 अरब रुपए का बजट पेश किया। बजट में तरक्याती मंसूबों के लिए 118 अरब रुपए जबकि गैर तरक्याती अखराजात के लिए 309 अरब रुपए रखे गए हैं। बजट में 87 अरब रुपए से जायद का खसारा भी जाहिर किया गया। जनाब स्पीकर, मौजूदा बजट का महवर अवामी तरजीहात को मफाद में रखते हुए बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर, महकमे सेहत में असलाहत, पैदावारी शोबे में मजीद बरामद होने, समाजी तहफ़ के लिए इकदाम, तालीम, पीने के साफ पानी की फराहमी, रोजगार के नए मौके पैदा करने और अमन अमान की मुकम्मल बहाली है। नए माली साल के बजट के मुताबिक तालीम, सेहत और अमन अमान के क्याम पर खसूसी तवज्जो दी गई। तालीम के शोबे में बेहतरी के लिए 70 अरब, सेहत के शोबे के लिए 31 अरब के अलावा 4.5 अरब रुपए कोरोना वायरस से निपटने के लिए रखे गए हैं। अमन अमान के क्याम के लिए आइंदा माली साल के बजट में 48 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। सूबाई वजीर खजाना जहूर बुलेदी ने नए माली साल के लिए बजट में 6,840 आसामियों का ऐलान भी किया। इससे कल सूबाई काबीना के इजलास में माली साल 2020-21 के लिए बजट तजावीज की मंजूरी दी गई। सरफराज शेख, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, क्वेटा। कुछ बात करें टिड्डी दल की। आपको बताएं कि गजाई तहफ़ तहकीक के वजीर सैयद फखर इमाम ने कहा है कि टिड्डी दल के खात्मे के लिए बैन अलावी इदारों से रबते में है। इस हवाले से चीन ने 4,90,00,000 डॉलर की मदद की। रावलपिंडी में सहाफियों से बातें करते हुए विभाग के वजीर ने कहा कि आने वाले दिनों में ईरान और ओमान से टिड्डी दल के हमले का खदशा है। लोकस का अटैक तो बहुत ज्यादा मिनिमाइज हो गया, पर बाय एंड लार्ज अंडर कंट्रोल है। ओवरऑल तखमीना लगाया है फाइनेंशियल, वो तकरीबन 25-26 अरब रुपए का है। इसमें तकरीबन 14 अरब जो होगा वो फेडरेशन की फंडिंग होगी और 12 अरब जो होगी वो चारों सूबों की फंडिंग होगी। 100 एंटोमोलॉजिस्ट को रिक्रूट किया जा रहा है और उसके साथ ही 100 उनके साथ काम करेंगे लोग जो असिस्टेंट होंगे, और वो जैसे ही वो एक्सपीरियंस गेन करते हैं तो मेरा ख्याल है काफी हद तक हमारी इंटरनल जो कैपेसिटी है वो अपग्रेड हो जाएगी। मुल्क भर में 20,75,000 एकड़ रकबे पर टिड्डी दल के खात्मे के लिए ऑपरेशन मुकम्मल किया जा चुका है। इस्लामाबाद में नेशनल लोकस कंट्रोल सेंटर के आदाद शुमार के मुताबिक 40 अजला के मुतासर इलाकों में टिड्डी दल तलफी की मुहिम में 900 टीमें हिस्सा ले रही हैं। बलोचिस्तान के 26 अजला में 9,669 एकड़ रकबे पर ऑपरेशन किया जा रहा है, जिसमें कौमी और सूबाई महकमों की टीमें हिस्सा ले रही हैं। ऑपरेशन में बेहतर नतज के लिए आर्मी के हेलीकॉप्टर भी इस्तेमाल किए जा रहे हैं। सिंध के 6, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के 4 अजला में टिड्डी दल तलफी ऑपरेशन किया गया। और
और अब आपको बताएं कि पाकिस्तान में मजीद 6,604 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई जबकि 153 अफराद जान की बाजी हार गए। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 1,71,666 जबकि 3,382 अफराद जान बहक हो चुके हैं। पंजाब में मुतासर अफराद की मजमू तादाद 64,216 है, सिंध में 65,163, इस्लामाबाद में 10,279, बलूचिस्तान में 9,162 और खैबर पख्तूनख्वा में 20,790, गिलगित बल्तिस्तान में 1,253 और आजाद कश्मीर में यह तादाद 803 है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 31,681 नए टेस्ट किए गए। अब तक मुल्क भर में 63,543 मरीज सेहत याब हो चुके हैं। इस्लामाबाद में नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में इजलास के दौरान मुल्क भर में टारगेटेड स्मार्ट लॉकडाउन पर अमल दरामद, एनसीसी के फैसलों, ऑक्सीजन के सिलेंडर्स की दरामद और तिब्बी आलात की जरूरियात के मामले का भी जायजा लिया गया। वजीर मनसूबाबंदी असद उमर की ज़ेर सदारत इजलास में सूबाई चीफ सेक्रेटरी ने मुल्क भर में कोरोना एसओपीज और स्मार्ट लॉकडाउन पर अमल दरामद की सूरत हाल से आगाह किया। वफाकी वजीर असद उमर ने तजवीज पेश की कि सूबाई हुकूमतें निजी कॉरपोरेशन और दफातर को नोटिफिकेशन जारी करें कि स्मार्ट लॉकडाउन वाले इलाकों में मुफीम मुलाजमीन की ड्यूटी पर अदम हाजिरी पर उनके खिलाफ कोई कार्रवाई न की जाए। उन्होंने सूबाई हुकूमतों पर जोर दिया कि वो वबा का फैलाव रोकने के लिए इकदाम पर सख्ती से अमल करें। चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा ने बताया कि पेशावर, मालाकंड, स्वात, हरीपुर, नौशहरा और मर्दान के शहरी इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन किया गया है। इन इलाकों में 5,00,000 अफराद मुकीम हैं। चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने बताया कि सूबे के 8 शहरों में स्मार्ट लॉकडाउन किया गया है जिसकी जद पे 10,00,000 अफराद आए हैं। सिंध, बलूचिस्तान, आजाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के चीफ सेक्रेटरीज ने भी स्मार्ट लॉकडाउन और एसओपीज पर अमल दरामद के हवाले से बताया। कोरोना वायरस से निमटने के लिए लाहौर में जिला इंतजामिया की जानिब से अलामा इकबाल टाउन, कैंट, डिफेंस, वापटा टाउन और जौहर टाउन समेत दीगर इलाकों में गली गली कोरोना कुश क्लोरीन स्प्रे किया जा रहा है। पंजाब भर में ऑक्सीजन सिलेंडर्स की जखीरांदोजी के खिलाफ दफा 144 का नफाज कर दिया गया है। इसी बारे में मजीद तफसील से आपको आगाह करेंगे मोहम्मद सुफियान। के लिए लाहौर के 50 से ज्यादा इलाके सील हैं। इन इलाकों में रिहायश पजीर अफराद की नकलो हरकत महदूद कर दी गई है और लोगों को सिर्फ इंतहाई जरूरत के तहत घरों से बाहर आने की इजाजत दी जा रही है। लॉकडाउन किए जाने वाले इलाकों को जरासीम से पाक करने का अमल शुरू कर दिया है और इस सिलसिले में लाहौर के गली मोहल्लों को जरासीम से पाक करने के लिए क्लोरीन स्प्रे किया जा रहा है। लाहौर में गुजशत 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 1160 नए केसेज रिपोर्ट हुए हैं जबकि पंजाब में नए केसेज की तादाद 2500 से ज्यादा है। कोरोना वायरस को शिकस्त देने वालों की तादाद 17,965 हो चुकी है। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर और वजीर आला सरदार उस्मान बुजदार के दरमियान लाहौर में मुलाकात हुई। दोनों रहनुमाओं ने कोरोना से बचने के लिए हुकूमती इकदाम को मजीद मौसर बनाने का फैसला किया और वजीर आजम के विजन के तहत सूबे की तरक्की और खुशहाली के लिए मिलकर काम जारी रखने पर भी इत्तेफाक किया। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुजदार ने अपने बयान में कहा कि कोरोना वबा ने जिंदगी गुजारने के मामूलात को यकसर तब्दील कर दिया है। उन्होंने कहा कि शहरियों को समाजी फासला भी बरकरार रखना है और तमाम एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद करना है। लाहौर के जिन इलाकों को सील किया गया है वहाँ पर आवाम की आमदरफ्त की सख्त निगरानी की जा रही है और शहरियों के गैर जरूरी बाहर निकलने पर पाबंदी आयद की गई है। मोहम्मद सुफियान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, लाहौर। एशियाई तरक्याती बैंक सिंध में शोबा तालीम और कराची ट्रांसपोर्ट बस सर्विस के लिए 35,90,00,000 डॉलर फराहम करेगा। इस सिलसिले में इस्लामाबाद में सेक्रेटरी इकतसादी उमूर डिवीजन और एशियन डेवलपमेंट बैंक की कंट्री डायरेक्टर ने मुआहिदों पर दस्तखत किए। इकतसादी उमूर के वजीर खुसरो बख्तियार भी इस मौके पर मौजूद थे। मुआहिदों के तहत एशियन बैंक कराची BRT के रेड लाइन मनसूबे के लिए 2,84,00,000 डॉलर फराहम करेगा। ADB ने 2,35,00,000 डॉलर बतौर कर्ज फराहम करने का वादा भी किया है जबकि बैंक ग्रीन क्लाइमेट फंड मंसूबे के लिए 3,72,00,000 डॉलर कर्ज और 1,18,00,000 डॉलर बतौर ग्रांट फराहम भी करेगा। नाज़रीन आगे बढ़े, आपको बताएं कि साल 2020 का पहला सूरज ग्रहण पाकिस्तान में आज सुबह 8:46 से 2:34 तक जारी रहेगा। पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में 11:40 पर मुकम्मल सूरज ग्रहण होगा। ग्रहण के दौरान सूरज की तरफ देखने से मुकम्मल परहेज करें। चश्मा लगाकर या किसी और चीज के जरिए भी सूरज की तरफ बिल्कुल ना देखें।
सूरज ग्रहण आपकी आंख के पर्दा बसारत को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा सकता है। याद रखें, इस नुकसान का कोई इलाज नहीं, सिर्फ एहतियात से ही आप खुद को और अपने प्यारों को महफूज रख सकते हैं। और जिक्र करते हैं मकबूजा कश्मीर का, जहां भारतीय रियासती दहशतगर्दी के बायस गुज़श्ता 31 वर्षों के दौरान 40,000 से ज़ायद बाशिंदे हिजरत करके दूसरे इलाकों में पनाहगुज़ीनों के तौर पर रहने पर मजबूर हो गए हैं। पनाहगुज़ीनों के आलमी दिन के मौके पर कश्मीर मीडिया सर्विस के शोबा तहकीक की तरफ से जारी करदा रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि इन पनाहगुज़ीनों की एक बड़ी तादाद आजाद कश्मीर के महाजर कैंपों में मुकीम है, जबकि बहुत से पाकिस्तान और यूरोपीय मुल्कों में मुकीम है, जिनकी तादाद 25 लाख से जायद है। रिपोर्ट में पनाहगुज़ीनों के बारे में अक़वामे मुत्तहिदा के 1951 के कन्वेंशन का हवाला दिया गया, जिसके मुताबिक महाजर वो है जो अपनी नस्ल, मजहब, कौमियत और किसी मखसूस समाजी ग्रुप की रुकनियत या सियासी नुक्ता नजर की वजह से जुल्म सितम के खदशात के सबब अपना घर और मुल्क छोड़ने पर मजबूर हो गया हो। रिपोर्ट में कहा गया है कि जम्मू कश्मीर पर गुज़श्ता कई दहाइयों से जायद अरसे से भारतीय कब्जे की वजह से मकबूजा इलाके की मुस्लिम अक्सरियत को अपनी बका और मजहबी शनाख्त के हवाले से शदीद खतरा लाहक है, और ये खतरा खास तौर पर 2014 के बाद बढ़ गया है, जब भारत ने नरेंद्र मोदी की ज़ेर क़यादत भारतीय जनता पार्टी की फस्ताई हुकूमत बरसरे इख्तदार आई। रिपोर्ट में कहा गया है कि हिंदू इंतहा पसंद तंजीम राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ की हिमायत याफ्ता मोदी हुकूमत अपने हिंदुत्व नजरिए को आगे बढ़ाते हुए मकबूजा कश्मीर की मुस्लिम अक्सरियत को अकलियत में बदलने और इलाके को हिंदू रियासत में तब्दील करने पर तुली हुई है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौजियों ने रियासती दहशतगर्दी आज भी जारी रखी और कुलगाम के इलाके लोखरीपुरा नहावा में महासरे और तलाशी के दौरान एक और नौजवान को शहीद कर दिया, जिससे गुज़श्ता 3 रोज के दौरान शहीद होने वालों की तादाद 9 हो गई। काबिज़ इंतजामिया ने जिले में इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल कर दी। हुर्रियत रहनुमाओं मोहम्मद यूसुफ नकाश, फारूक अहमद तौहीदी और पीर हिलाल अहमद ने शुपैया और पुलवामा के असलाह में भारतीय फौजियों के हाथों शहीद होने वाले नौजवानों को जबरदस्त खिराज अकीदत पेश किया। उन्होंने कहा कि मकबूजा कश्मीर के अवाम हक खुद इरादियत के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं और वो मुकम्मल कामयाबी तक अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। उधर ब्रैडफर्ड में ऑनलाइन कश्मीर कॉन्फ्रेंस के मुकर्रीन ने मकबूजा कश्मीर में गुज़श्ता साल 5 अगस्त को और उसके बाद भारत के गैर कानूनी इकदामात की मजम्मत की। उन्होंने आलमी बरादरी से अपील की कि वो अक़वामे मुत्तहिदा की मुतलिका करारदादों और रियासती अवाम की उमंगों के मुताबिक तनाज़े कश्मीर के पुरअमन हल में अपना किरदार अदा करे। कॉन्फ्रेंस जम्मू कश्मीर तहरीक खुद इरादियत इंटरनेशनल और यूथ पार्लियामेंट पाकिस्तान ने मुश्तरका तौर पर मुनक़िद की थी। मुकर्रीन ने खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर शाह फरमान, बरतानिया की पार्लियामेंट में कश्मीर से मुतालिक कुल जमाती पार्लियामानी ग्रुप के चेयरपर्सन डेबी इब्राहिम्स, लेबर फ्रेंड्स ऑफ कश्मीर के रुकन पार्लियामेंट एंड एंड्रियो गोवन, सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद, राजा नजाबत हुसैन, उबैदुररहमान कुरैशी और अशफाक मोहम्मद शामिल थे। डेबी अब्राहम्स ने बरतानवी वजीर आजम को लिखे गए खत में गुज़श्ता साल अगस्त में मकबूजा कश्मीर में भारतीय इकदाम और हाल ही में लद्दाख में पेंगोंग झील और वादी गिलवान में भारतीय और चीनी फौजियों की नकलो हरकत के बायस जनूबी एशिया में बढ़ती हुई कशीदगी पर तश्वीश का इजहार किया है। अमाराती शहजादी शेखा हिंदीनित फैसल अल कासमी ने शारजा में एक इंटरव्यू में भारत में इस्लाम दुश्मनी के रुझानात पर कड़ी तनकीद करते हुए भारतीय मुसलमानों को और कश्मीरी अवाम के साथ यकजहती और हमदर्दी का इजहार किया है। उन्होंने गुज़श्ता साल अगस्त में जम्मू कश्मीर की खसूसी हैसियत मनसूख करने के बाद मकबूजा इलाके में मोदी हुकूमत की तरफ से आयदगर्दा लॉकडाउन का मामला भी उठाया है। उन्होंने कहा कि भारत अक़वामे मुत्तहिदा का रुकन होने के नाते इंसानी हकूक के कवानीन पर अमल करे। उन्होंने मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल का मुकाबला गजा की पट्टी से किया, जहां गुज़श्ता कई बरस से इसराइल ने नाकाबंदी कर रखी है।
پاکستان نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی قابض افواج کی جانب سے کشمیری نوجوانوں کو ماورائے عدالت قتل کرنے کی شدید مذمت کی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ گزشتہ 5 ماہ کے دوران بھارتی قابض افواج کی جانب سے 110 سے زیادہ کشمیری نوجوانوں کو جعلی مقابلوں میں شہید کیا گیا۔ گزشتہ 2 روز کے دوران 8 کشمیری نوجوانوں کو پلوامہ اور شوپیاں میں شہید کیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ بی جے پی حکومت قابض افواج کی جانب سے ان ہلاکتوں کی براہ راست ذمہ دار ہے۔ عالمی قوانین ماورائے عدالت قتل کی اجازت نہیں دیتے۔ ان قوانین کا ذکر انسانی حقوق کے معاہدوں میں بھی ہے۔ دفتر خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ عالمی برادری مقبوضہ کشمیر میں اس تمام تر صورتحال کا فوری طور پر نوٹس لے۔ ناظرین، اسلام آباد انسٹیٹیوٹ آف کانفلکٹ ریزولوشن کے زیر اہتمام آن لائن کشمیر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جموں کشمیر سالویشن موومنٹ کے صدر الطاف احمد بٹ، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ رضا محمد خان، صباح اسلم، احمد قریشی، یاسر رحمان اور دوسرے مقررین نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ظلم و بربریت اور انسانی حقوق کی پامالیوں پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی طرف سے مقبوضہ کشمیر کے خلاف یک طرفہ کیے گئے اقدامات نے پورے خطے کے امن کو داؤ پر اور تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا ہے، کیونکہ تنازع کشمیر کے تمام فریق ایٹمی طاقتیں ہیں۔ انہوں نے اقوام متحدہ پر زور دیا کہ وہ بھارت پر دباؤ ڈالے کہ انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں کو کشمیر جانے کی اجازت دے۔ انہوں نے حکومت پاکستان اور وزیراعظم عمران خان سے اپیل کی کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں لاک ڈاؤن کے باعث محصور عوام اور کورونا وائرس میں مبتلا افراد کے لیے امدادی پیکج کا اعلان کریں۔ دنیا بھر میں کرونا سے متاثرہ افراد کی تعداد 88,47,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ اب تک 4,64,500 افراد لقمہ اجل بن چکے ہیں۔ دوسری جانب کرونا کے خلاف مؤثر اقدامات کی بدولت صحت مند افراد کی تعداد میں بھی خاطر خواہ اضافہ ہو رہا ہے۔ 47,00,000 افراد کرونا کو شکست دے چکے ہیں۔ دنیا کا سب سے زیادہ متاثرہ ملک امریکہ ہے، جہاں 23,15,000 شہری کرونا کا شکار ہو چکے ہیں اور 1,21,700 سے زیادہ اموات ہو چکی ہیں۔ بھارت میں 4,566,000 سے زیادہ افراد متاثر ہو گئے ہیں، جبکہ 13,269 سے زیادہ ہلاک ہو چکے ہیں۔ بھارت کے اکثر شمشان گھاٹ میتوں سے بھر گئے ہیں۔ لاشوں کو جلانے کے لیے بھی کئی گھنٹے انتظار کرنا پڑ رہا ہے۔ بھارت کے ہسپتالوں میں 8,944 افراد تشویشناک حالت میں زیر علاج ہیں۔ وزیر مواصلات مراد سعید نے کہا ہے کہ ملک بھر سے غربت کا خاتمہ وزیر اعظم کا مشن ہے۔ پیپلز پارٹی خود کچھ کرتی ہے، نہ دوسروں کو کچھ کرنے دیتی ہے۔ پیپلز پارٹی مخالفت کے بجائے عوامی فلاح کے اقدامات کی حمایت کرے۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ بلاول بھٹو کی خدمت کی سیاست صرف بیانات تک محدود ہے۔ سیاسی جماعتوں میں عوامی خدمت اور کارکردگی کا مقابلہ ہونا چاہیے۔ پیپلز پارٹی کی قیادت سندھ کے عوام کی خدمت کی راہ میں روڑے نہ اٹکائے۔ پرائم منسٹر کا کل کا وزٹ جو تھا وہ احساس ایمرجنسی کیش ریلیف کے سینٹر کا وزٹ تھا۔ جو محنت کش تھے، جن کا روزگار ختم ہو گیا، جو مستحقین تھے، ان لوگوں کو مالی امداد پرائم منسٹر عمران خان نے اعلان کیا تھا۔ 1,60,00,000 خاندانوں کو موجودہ بحران میں احساس ایمرجنسی کیش ریلیف کے تھرو فی خاندان 12,000 روپے عمران خان نے دیے۔ تو اس میں لڑکانا بھی آ رہا تھا، اس میں سکر بھی آ رہا ہے، ان کو ریلیف دینا، ان کو امداد دینا، اس پہ تو آپ کو خوش ہونا چاہیے تھا۔ سپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کہتے ہیں کہ عالمی وبا کی وجہ سے ہم حالت جنگ میں ہیں۔ مہلک وبا کورونا سے فرنٹ لائن پر لڑنے والے ڈاکٹرز اور دوسرا طبی عملہ ہمارے ہیرو ہیں، پوری قوم انہیں سلام پیش کرتی ہے۔ باچا خان میڈیکل کمپلیکس وابی میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ ان کی سیاست کا محور عوام کی خدمت ہے۔ وابی نے صحت اور تعلیم کے شعبوں میں اصلاحات لانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز ہسپتال کو مزید فعال کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ گجو خان میڈیکل کالج کا PC1 اختتامی مراحل میں ہے، جبکہ سوابی میں جدید طرز کا ویمن اینڈ چلڈرن ہسپتال جلد تعمیر کریں گے۔
नाज़रीन कोरोना वबा से महफूज ईद उल अज़हा के लिए SOPs की तैयारी के लिए इस्लामाबाद में उलमाओं मशाइख के साथ मुशावरती इजलास हुआ। इजलास में वफाकी वज़ीर दाखिला और मुल्क भर से नुमाइंदा उलमाए किराम और मशाइख अज़ाम ने अपनी अपनी तजावीज़ पेश की। इजलास में मवेशी मंडियों और ईद उल अज़हा के इज्तिमाआत को महफूज बनाने के हवाले से लाइहा अमल पर तफसीली मुशावरत भी की गई। इजलास में तय किया गया कि सूबों गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर से आने वाली तजावीज़ की रोशनी में कौमी लाइहा अमल तय किया जाएगा। मुशीर सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा, वफाकी वजीर मसरी उमूर पीर नूरुल हक कादरी भी इजलास में शरीक थे। पार्लिमानी उमूर के वजीर मुमलिकत अली मोहम्मद खान ने कहा है कि कोरोना से ज्यादा मुतासर इलाकों में लॉकडाउन किया जा रहा है। अवाम से अपील है कि वो एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। तख्त भाई और जराला के तीन बड़े अस्पतालों के मुआयने के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अली मोहम्मद खान का कहना था कि अस्पतालों में किट्स और डॉक्टरों को जरूरी हिफाजती सामान फराहम कर दिया गया है। तिबी अमला फ्रंट लाइन पर कोरोना के खिलाफ नबर्द आजमा है। पाकिस्तान ने तोखम और चमन को ट्रांसिट ट्रेड के लिए हफ्ते में 6 दिन खोलने का फैसला किया है। इसके अलावा एक तीसरा तजारती रास्ता गुलाम खान भी खोला जा रहा है ताकि बैकलॉग खत्म किया जा सके। इस फैसले पर 22 जून से अमल दरामद होगा। मुशीर तजारत अब्दुल रजाक दाऊद ने अपने ट्वीट पैगाम में कहा कि इस सिलसिले में उनकी अफगान सफीर आतिफ मिशाल से मुलाकात हुई है, जिसमें पाक अफगान ट्रांजिट ट्रेड मुआहदे पर दोबारा मुजाकरात शुरू करने पर बात हुई और अफगानिस्तान के रास्ते गैर कानूनी दरामदाद के लिए मजीद हिफाजती इकदाम पर भी जोर दिया गया। काबीना कमेटी बराए तवानाई का इजलास वफाकी वजीर मनसूबाबंदी और तरक्की और खसूसी इकदाम असद उमर की सदारत में इस्लामाबाद में हुआ। कमेटी को 1124 मेगावाट को हाला और 700 मेगावाट के आजाद वतन पन बिजली मंसूबों की मौजूदा सूरत हाल और पावर जनरेशन फ्रेम पर पॉलिसी और सीपेक के तहत मुआहदों पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। काबीना कमेटी ने मुतलिका मुआहदों पर दस्तखत के लिए वजारत तवानाई की पेशकर्दा तजावीज की मंजूरी देते हुए सहूलतों की फराहमी को बरवक्त यकीनी बनाने की हिदायत की। इजलास में पावर प्लांट्स के लिए HSFO की डिमांड का भी जायजा लिया गया और वजारत पेट्रोलियम को हिदायत की गई कि तलब को पूरा करने के लिए इकदाम किए जाएं। इसके अलावा मुल्क में LPG की सप्लाई की सूरत हाल का भी जायजा लिया गया। नाज़रीन खैबर पख्तूनख्वा के आइंदा माली साल के बजट में कोरोना इमरजेंसी फंड के लिए 24 अरब रुपए रखे गए हैं। अवाम को सेहत की सहूलियात देना इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज है, जिसे निमटने के लिए हुकूमत पूरी तरह तैयार है। सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना तैमूर सलीम झगड़ा की पोस्ट बजट न्यूज कॉन्फ्रेंस की तफसील जानते हैं अमजद अली खान से। पिशावर में न्यूज कॉन्फ्रेंस के दौरान खैबर पख्तूनख्वा के आइंदा माली साल के बजट की तफसीलात से आगाह करते हुए सूबाई वजीर खजाना तैमूर सलीम जगड़ा ने कहा कि मुश्किल हालात के बावजूद सूबे में बेहतर माली इंतजाम बरकरार है। नए बजट में सेहत के शुबे के लिए 148 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जिनमें कोरोना इमरजेंसी फंड के लिए 24 अरब रुपए रखे गए हैं। उन्होंने कहा कि सूबे में बुनियादी सानवी और आला तालीम के फरोग पर 207 अरब रुपए खर्च किए जाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा की इकॉनमी में 5 में 1 रुपए तकरीबन हुकूमत लगाती है, तो हुकूमत पब्लिक इन्वेस्टमेंट करेगी प्रोजेक्ट्स में, वर्क्स के प्रोजेक्ट्स में, सड़कें बनाने में और कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी में इकोनॉमिक स्टिम्यूलस देगी, तो इकॉनमी जो है किसी हद तक प्रोटेक्ट होगी। वजीर खजाना ने कहा कि माली साल 2020-21 के लिए 49 अरब रुपए का टैक्स हदफ रखा गया है। सूबे का माली इंतजाम तेल व गैस की रॉयल्टी, बिजली के खालिस मुनाफा और वफाकी महासिल की मदद से चलता है। उन्होंने कहा कि बजट में कोई नया टैक्स नहीं, जबकि 27 मुख्तलिफ टैक्स के तनासुब में कमी की गई है। इस मौके पर मुशीर इतलात अजमल वजीर ने कहा कि बजट में कबाइली असलाह के लिए खतरखा रकम रखी गई है। कोरोना वायरस की वजह से माशी सुस्तरवी पर भी जल्द काबू पा लिया जाएगा। ये जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट का मसला है, इसको हमने मर्ज किया खैबर पख्तूनख्वा में, लेकिन यह मसला पाकिस्तान का था। ये फैसला नेशनल लेवल पे तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप ने किए, तो काइंडली जो NFC में 3% बनता है वो काइंडली दे, ताकि हम मजीद आगे वहां के जो 72 साल के महरूमी है वो हम दूर कर सके। सूबाई मुशीर इतलात ने खैबर पख्तूनख्वा में जमशुदा असलाह की तरक्की और खुशहाली के लिए दीगर सूबों से अपने हिस्से के NFC अवार्ड में 3% हिस्सा देने पर जोर दिया। अमजद अली खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, पिशावर।
مزید خبروں کی جانب بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے کہ سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کریں، جبکہ کراچی کے 6 اضلاع کی مختلف یوسیز میں لاک ڈاؤن بھی جاری ہے۔ تفصیلات محمد زبیر الدین سے۔ کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے شہر کراچی کی مختلف یوسیز میں سلیکٹڈ اور اسمارٹ لاک ڈاؤن جاری ہے، جہاں خریداری کے لیے گھر کا ایک فرد ماسک پہن کر باہر جا سکتا ہے، جبکہ ان علاقوں کی یوسیز میں ٹریفک اور نقل و حمل مکمل طور پر بند کی گئی ہے۔ اپنے ویڈیو بیان میں سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ صوبے میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں 10,830 کورونا وائرس کے ٹیسٹ کیے گئے، جس کے نتیجے میں 2,190 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ اب تک صوبے میں 3,64,959 کورونا وائرس کے ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں، اب تک 34,112 مریض صحتیاب ہو چکے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے نیوز کانفرنس میں دعویٰ کیا ہے کہ صحت کی سہولیات میں صوبہ سندھ سب سے آگے ہے، جبکہ کورونا کی ٹیسٹنگ میں بھی بتدریج آگے بڑھ رہے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری نے گزشتہ روز گھوٹ کی کراچی اور لاڑکانہ میں ہونے والے واقعات کی مذمت کی اور کہا کہ سندھ حکومت اس سلسلے میں سخت اقدامات کر رہی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی نیوز کانفرنس پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف سندھ کے صدر حلیم عادل شیخ نے کہا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کی پریس کانفرنس وفاق پر الزامات کے پلندے کے سوا کچھ نہیں۔ ان کی وہ حکومت جو 12 سال سے سندھ میں ہے، 15,000 ارب سے زیادہ بجٹ ان کے پاس آ چکا ہے، اور صحت میں ہی صرف 5,500 ارب کا بجٹ ان کے پاس رہا، لیکن انہوں نے سندھ کو کیا دیا؟ آپ کے شہر، آپ کے حلقے لاڑکانہ میں 2,20,00,00,000 روپے عمران خان صاحب کی جانب سے آپ کے حلقے لاڑکانہ کے 1,85,000 لوگوں کو ملنے ہیں، 1,15,000 کو مل چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ وزیر اعظم سے اپیل کرتے ہیں کہ صوبے سندھ میں 10 سال کا فورنسک آڈٹ کرایا جائے، تاکہ سندھ حکومت کی کرپشن کی داستان سب کے سامنے آ سکے۔ محمد زبیر الدین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ ناظرین، چیئرمین این ڈی ایم اے لیفٹیننٹ جنرل محمد افضل نے مظفرآباد کا دورہ کیا اور وہاں کرونا کی صورتحال اور حکومتی سطح پر اٹھائے گئے اقدامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر وزیر صحت آزاد کشمیر ڈاکٹر نجیب نقی خان اور دوسرے حکام بھی موجود تھے۔ شیخ زید ہسپتال مظفرآباد میں محکمہ صحت کے حکام کی جانب سے بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر چیئرمین این ڈی ایم اے نے کہا کہ آزاد کشمیر میں کورونا سے نمٹنے کے لیے تمام تر وسائل مہیا کیے جائیں گے۔ آزاد کشمیر کے 4 اضلاع میں 20-20 بستروں کے آئی سی یوز، 10 وینٹیلیٹرز، 12 پورٹیبل ایکس رے مشینز اور سی ایم ایچ میں اضافی بیڈز کے لیے آکسیجن لائن کی تنصیب سمیت دیگر ضروری طبی سامان بھی فراہم کیا جائے گا۔ معاون خصوصی شہباز گل نے کہا ہے کہ کورونا کے خلاف ہیلتھ ورکر کے جذبے اور کاوشوں کو سراہتے ہیں۔ طبی عملے کی حفاظت اور ان کے مسائل کا حل ترجیح ہے۔ کوئٹہ میں ترجمان بلوچستان حکومت لیاقت شاہوانی کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت نے بتدریج ٹیسٹنگ کی صلاحیت میں نمایاں اضافہ کیا ہے اور ملک بھر کے ہسپتالوں کی استعداد کار میں اضافہ کر رہے ہیں۔ احساس پروگرام کے تحت شفاف انداز میں رقوم کی تقسیم یقینی بنائی گئی۔ ترجمان بلوچستان حکومت لیاقت شاہوانی نے کہا کہ صوبے کے مسائل کے حل میں دلچسپی لینے پر وزیر اعظم کے مشکور ہیں۔ اسلام آباد میں بڑھتے کورونا کیسز کے باعث انتظامیہ نے G92 اور G93 سیکٹرز میں لاک ڈاؤن میں 3 دن کی توسیع کر دی ہے۔ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے مطابق لاک ڈاؤن کے خاتمے یا مزید توسیع کے حوالے سے آئندہ کا فیصلہ منگل کو کیا جائے گا۔ حکومت کی جانب سے کورونا سے بچاؤ کے لیے ماسک پہننا لازمی قرار دیے جانے کے بعد سرگودھا میں انتظامیہ متحرک ہو گئی ہے۔ ماسک نہ پہننے والوں کے چالان اور ایس او پیز پر عمل کرنے والوں کو پھول پیش کیے جا رہے ہیں۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ سرگودھا میں ٹریفک پولیس اہلکاروں نے پبلک ٹرانسپورٹ، نجی استعمال کی گاڑیوں اور موٹر سائیکل سواروں کو سفر کے دوران ماسک نہ پہننے پر ان کے چالان کرنا شروع کر دیے۔ ٹریفک پولیس حکام کی جانب سے شہریوں کو ماسک اور دستانوں کے حوالے سے آگاہی بھی دی جاتی رہی۔ اس سلسلے میں ٹریفک پولیس اہلکاروں نے موٹر سائیکل سواروں اور گاڑی چلانے والے افراد جنہوں نے ماسک پہنا ہوا تھا ان میں پھول بھی تقسیم کیے۔ ٹریفک پولیس حکام نے شہریوں کو آگاہی دیتے ہوئے کہا کہ کورونا پر قابو پانے کے لیے ماسک پہننا بہت ضروری ہے، اس لیے احتیاط کریں۔ شہریوں کو پھول دینے کا مقصد ماسک پہننے کی حوصلہ افزائی کرنا تھا تاکہ کورونا سے بچا جا سکے۔ آشنائے عظمت ارباب فن رخصت ہوا، تاجدار قریائے شعر و سخن رخصت ہوا۔ ناظرین، اختر سعید کا یہ خراجی عقیدت اقلیم سخن کے اس تاجور کے نام ہے جسے دنیا
प्रोफेसर मंजर अयूबी के नाम से जानती है। वो कराची में इंतकाल कर गए थे, उन्हें सखी हसन कब्रिस्तान में सपुर्द खाक कर दिया गया है। तफसील सुहेल जमाली से। ये उस शख्सियत का सफर आखिरत है जिसने 6 अशरों से जायद अरसे तक अपने कलम और नुतको आहंग से उर्दू अदब की खिदमत और उसके शजर सायादार की आबियारी की। मंजर अयूबी की जात हमा जहत सिफात का मजमुआ थी, बहैसियत शायर, अदीब, उस्ताद और दानिश्वर। उनकी शख्सियत के हर हवाले को माशरे का एतबार हासिल था। 1932 में मुत्तहिदा हिंदुस्तान के मर्दम खेज खित्ते बदायूं में पैदा होने वाले मंजर अयूबी ने कयाम पाकिस्तान के बाद हिजरत की, जामे पंजाब से अदीब फाजिल की सनद और जामे कराची से उर्दू में एमए किया। मंजर अयूबी ने तालीम और तदरीस के शोबे में सिंध के मुख्तलिफ शहरों में खिदमात भी अंजाम दी। वो मुतअद्दिद कॉलेजेस के प्रिंसिपल रहे, साथ ही कलम और किरदार से उर्दू की माला में मोती पिरोते रहे। नसर के साथ नज्म और गजल कहने में उन्हें मलिका हासिल था। मुशायरों और अदबी तकरीबात में उनकी शिरकत कामयाबी की जमानत समझी जाती थी। उनके नसरी और शेरी मजमुओं में नई पुरानी आवाजें, चढ़ता चांद उभरता सूरज, तकल्लुम और मिजाज के अलावा मुतअद्दिद कुतुब शामिल हैं। मंजर अयूबी ने पसमानदगान में 5 बेटियां, 4 बेटों और अपने हजारों मद्दाहों को सोगवार छोड़ा है। ये बात बिला खौफ तकदीर कही जा सकती है कि मंजर अयूबी की वफात से पैदा होने वाला खला तादेर पुर नहीं किया जा सकेगा। सुहेल जमाली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, कराची। आगे बढ़े, आपको बताएं कि वफाकी हुकूमत की जानिब से खैबर पास इक्तसादी राहदारी की तामीर की मंजूरी के बाद मकामी ताजर और अवाम तवक्कु कर रहे हैं कि इस नई तजारती राहदारी से इलाके में तरक्की का नया दौर शुरू होगा। इसी बारे में मजीद तफसील से आपको आगाह करेंगे हजरत उमर शनवारी। अफगानिस्तान और वस्ती एशियाई मुल्क के साथ तजारती सरगर्मियों के फरोग के लिए वफाकी हुकूमत ने आलमी बैंक के तावुन से एक नए इक्तिसादी राहदारी मंसूबे पर काम शुरू कर रही है। मंसूबे में पेशावर से तुरखाम सरहद तक 44 किलोमीटर 4 रोया एक्सप्रेसवे के अलावा एक बड़े सनती जोन की तामीर भी शामिल है। इफ्तिताही सर्वे के बाद मंसूबे पर 65 अरब रुपए की लागत का तहमीना लगाया गया है। तकरीबन 7 दिहाइयों तक तरक्की से महरूम रहने वाले जिले खैबर के लोगों के लिए मंसूबा एक बड़े तोहफे से कम नहीं। इंडस्ट्री जोन बनेगा जो शाकस और बारा दोनों में से एक जगह को सेलेक्ट किया जाएगा, वहाँ पे लोग इंडस्ट्री लगाएंगे और फिर यहाँ से कारोबारी आमदोरफ्त की इजी होगा और खासकर बॉर्डर के लिए, अफगानिस्तान के लिए, सेंट्रल एशिया के लिए, यहाँ पे जो इंडस्ट्री लगेगा उनके लिए नजदीक तरीन एरिया होगा यहाँ से सामान पहुँचाने में। इस मंसूबे से पाकिस्तान बरामदात की वस्ती एशियाई ममालिक की मंडियों तक रसाई मजीद आसान हो जाएगी। राहदारी की तामीर से 1 लाख तक रोजगार के मौके भी पैदा होंगे। वफाकी हुकूमत ने जो ऐलान किया है खैबर इकोनॉमिक कॉरिडोर का, इससे तिजारत बढ़ेगी, खास कर ताजरों को बड़ा फायदा होगा, इस इलाके में खुशहाली आएगी। पास इकोनॉमिक कॉरिडोर से हमको बहुत फायदा मिलेगा और ये जो हमारा ट्रांसपोर्टर का मसला है, आने जाने का मसला है, ये भी हल हो जाएगा। खैबर पास इकोनॉमिक कॉरिडोर मंसूबा 2024 में मुकम्मल होगा। इसकी तामीर से मकामी ताजरों के साथ साथ आम लोगों की माशी जिंदगी पर भी मुस्बत असरात मुरतब होंगे। हजरत उमर शिनवारी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, लंडी कोतल। लाहौर आर्ट्स काउंसिल में 16वें सालाना यंग आर्टिस्ट नुमाइश कामयाबी से जारी है, जिसमें मुल्क भर के नौजवान आर्टिस्ट के फनपारों को नुमाइश के लिए पेश किया गया है। तफसीलात बता रहे हैं लाहौर से वकास भट्टी। और फनून लतीफा की हौसला अफजाई जहां तख्लीकी सरगर्मियों को फरोग देती है, वहां माशरे में मुस्बत सोच को परवान चढ़ाने में भी मददगार साबित होती है। इस सालाना नुमाइश का मकसद मुल्क के नौजवान फनकारों की हौसला अफजाई करना और उन्हें अपनी तख्लीकी सलाहियतों को मनवाने का मौका फराहम करना है। नुमाइश में गिलगित बल्तिस्तान, आजाद कश्मीर समेत मुल्क भर से 400 नौजवान आर्टिस्टों के फनपारे रखे गए हैं। कोरोना की सूरत हाल के पेश नजर इस नुमाइश को ऑनलाइन दिखाने का भी एहतमाम किया गया है। opportunity to reset, redirect and replace our position in the society, in the cultural landscape. नौजवान आर्टिस्टों के फनपारे देश के बखूबी अंदाजा होता है कि वो तख्लीकी एतबार से किसी से पीछे नहीं। कहीं कुदरत के खूबसूरत रंगों को पेंटर्स ने बड़ी महारत के साथ कैनवस पर उतारा है, तो कहीं लाहौर की खूबसूरत शामों की अक्कासी की गई है, कहीं जिंदगी के मुख्तलिफ लम्हात को हमेशा के लिए महफूज किया गया है, तो कहीं तजरीदी आर्ट के जरिए किसी अनकही बात को बड़े राज के साथ पेश किया गया है। इस एग्जीबिशन का पर्पस हमारे पूरे मुल्क से जो यंग आर्टिस्ट हैं उनके काम को डिस्प्ले करना है। तमाम SOPs के साथ
ये एग्जीबिशन को हमने होल्ड किया है। नुमाइश के ऑनलाइन एहतमाम को न सिर्फ मुल्क में बल्कि दुनिया भर में पसंद किया गया है और अब तक हजारों अफराद ऑनलाइन नुमाइश से मुस्तफीद हो चुके हैं। कोरोना वबा के दौरान तमाम SOPs के साथ साथ यंग आर्टिस्ट नुमाइश का इनकराज माशरे में मुस्बत सोच को फरोख देने के साथ साथ नौजवान फनकारों की हौसला अफजाई का भी बायस बनेगा। विकास भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, लाहौर। कुछ बात करें शहर कायद की, आपको बताएं कि कराची इन दिनों शदीद गर्मी की लपेट में है और गर्मी के साथ साथ के इलेक्ट्रिक की जानब से गैर ऐलानिया लोड शेडिंग ने लोगों की अजियत में मजीद इजाफा कर दिया है। मजीद तफसील जिशान अहमद खान की रिपोर्ट में। आज कराची में दर्जे हरारत 37.7 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहा। ताहम हवा में नमी के तनासुब 53% होने के बायस गर्मी की शिद्दत 41 डिग्री सेंटीग्रेड तक महसूस की गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक कराची के जुनूब में मशरकी बहरे अरब में हवा के कम दबाव की वजह से समंदरी हवाओं में कमी वाकई हो रही है, जिसके सबब गर्मी ज्यादा महसूस की जा रही है। ये कंडीशन ऑन एंड ऑफ रहेगी, अगले एक आध हफ्ता तक इस तरह रहेगी, लेकिन अब उम्मीद है कि कल से कुछ बादलों की तादाद थोड़ी ज्यादा आएगी, सी विंड से जो क्लाउड आते हैं उनके थोड़ी ज्यादा होगी, लेकिन ये गर्मी का सिलसिला यानी हॉट एंड ह्यूमिड वेदर जनरली दिन के औकात में रहा करेगा अगले चंद दिन ऐसे ही। गर्मी से बेहाल लोगों ने साहिल समंदर का रुख किया, जबकि ठंडे मशरूबात की मांग में भी इजाफा हो गया है। दूसरी जानिब शहर के मुख्तलिफ इलाकों में के इलेक्ट्रिक की तरफ से गैर ऐलानिया लोड शेडिंग ने लोगों को अजियत में मुब्तला कर दिया है। गर्मी ऐसा है, घबराहट होता है, नींद भी नहीं है, सारा रात बिजली भी नहीं है, लाइटों का भी आजकल परेशानी शुरू हो गई है। अब एक टाइम जा रही थी, अब दो दो तीन तीन टाइम ले रहे हैं। 1 बजे लाइट जा रही है, 3 बजे आ रही है लाइट, क्या करें हम लोग, गरीब लोग कहाँ जाएं, परेशान है। घर में जाओ तो लाइट नहीं है, बाहर आओ तो काम हो नहीं रहा गर्मी की वजह से, धूप इतनी है, ना कुछ काम कर सकते ना कुछ से बैठे रहते। महकमा मौसमियात के मुताबिक गर्मी की लहर अगले एक हफ्ते तक जारी रहने का इम्कान है। तहम शहर के मुख्तलिफ इलाकों में आज रात हल्की बूंदाबांदी के भी इम्कान हैं। जिशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, कराची। और अब कुछ बात करें मौसम की, आपको बताएं कि महकमे मौसमियात के मुताबिक आज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क, जबकि सिंध, जनूबी पंजाब और बलूचिस्तान में शदीद गर्म रहेगा। ताहम शिमाल मशरक़ी पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और उससे मुल्हिका पहाड़ी इलाकों में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। और अब ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर। इन खेलों में सबसे पहले आपको बताया, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ऑलराउंडर शुएब मलिक को दौरा इंग्लैंड के लिए खसूसी रियायत देने का फैसला किया है। शुएब मलिक 24 जुलाई को कौमी टीम को इंग्लैंड में ज्वाइन करेंगे। पीसीबी के मुताबिक शुएब मलिक गुजश्ता 5 माह से अपने अहले खाना से नहीं मिल पाए, इसलिए उन्हें अपने अहले खाना के साथ वक्त गुजारने का वक्त दिया गया है। कोरोना वायरस के बायस बैन अल-अक़वामी सफरी पाबंदियों की वजह से शुएब मलिक की अहलिया सानिया मिर्जा और बेटा अजहान मिर्जा मलिक भारत में, जबकि शुएब मलिक खुद सियालकोट में मुकीम है। सफरी पाबंदियों से कबल शुएब मलिक PSL 5 में पिशावर जलमे की नुमाइंदगी करने में मसरूफ थे। श्रीलंका की हुकूमत ने 2011 क्रिकेट वर्ल्ड कप फाइनल फिक्स होने के इल्जाम की तहकीकात का आगाज कर दिया है। श्रीलंका के सेक्रेटरी खेल ने मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स के स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट को फौरी तौर पर इल्जाम की तहकीकात के अहकाम जारी कर दिए हैं। तहकीकाती टीम साबिक वजीर खेल महिंदा निंदा अलुस्का माझे का बयान रिकॉर्ड करेगी। श्रीलंका के साबिक वजीर खेल ने भारत और श्रीलंका के दरमियान ICC वर्ल्ड कप 2011 फाइनल के फिक्स्ड होने का दावा किया था। टीवी इंटरव्यू में महिंदा निंदा ने इंकशाफ किया था कि श्रीलंका भारत के खिलाफ वर्ल्ड कप 2011 का फाइनल जानबूझकर हारा था।
بنگلہ دیش کے فاسٹ بولر مشرفی مرتضی کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا ہے. 36 سالہ بنگلہ دیشی کرکٹر نے گزشتہ ہفتے اپنا ٹیسٹ کروایا تھا جس کی رپورٹ مثبت آ گئی ہے. مشرفی مرتضی بنگلہ دیشی پارلیمنٹ کے رکن بھی ہیں اور اس وقت ڈھاکہ میں ہیں. لاک ڈاؤن کے دوران مشرفی مرتضی فلاحی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے رہے. بنگلہ دیش میں وہ کورونا وائرس کا شکار ہونے والے پہلے کرکٹر ہیں. مشرفی مرتضی نے 36 ٹیسٹ، 220 ون ڈے اور 54 T20 میچز میں ملک کی نمائندگی کی. وہ اب بین الاقوامی سطح پر صرف ون ڈے کرکٹ کھیلتے ہیں. اٹلی کے سابق فارمولا ون ڈرائیور اور دو مرتبہ کے چیمپ کار چیمپئن الیکس زیناردی زخمی ہو کر ہسپتال پہنچ گئے. 53 سالہ الیکس زیناردی اٹلی میں ہائی وے پر ہینڈ بائک پر ریس لگاتے رہے کہ حادثے کا شکار ہو گئے. انہیں ایئر ایمبولینس کے ذریعے فوری طور پر ہسپتال منتقل کیا گیا. اس سے پہلے الیکس سال 2001 میں جرمنی میں چیمپ کار ریس کے دوران حادثے کا شکار ہو کر دونوں ٹانگیں گوا چکے ہیں. الیکس زیناردی روڈ سائیکلنگ میں 4 مرتبہ پیرالمپک گولڈ میڈلسٹ بھی رہے ہیں. پاکستان فٹ بال فیڈریشن کی جانب سے اگلے ایک ماہ میں 5 آن لائن کورسز منعقد کیے جائیں گے. کرونا وائرس کی وجہ سے پیدا ہونے والے حالات نے فٹ بال کی سرگرمیوں کو بھی متاثر کیا ہے. البتہ ملک کے کوچز کی بہتری کے لیے پاکستان فٹ بال فیڈریشن نے آن لائن کورسز منعقد کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اس سلسلے کا پہلا کورس خواتین کے لیے ریفریشر کوچنگ کورس ہوگا جو 21 جون تک جاری رہے گا. 26 سے 28 جون کے درمیان خواتین کے لیے تعارفی کوچنگ کورس منعقد کیا جائے گا. پاکستان پریمیئر فٹ بال لیگ اور پاکستان فٹ بال فیڈریشن لیگ کے کوچز کے لیے ریفریشر کورسز 2 سے 4 اور 9 سے 11 جولائی کے درمیان منعقد کیے جائیں گے, جبکہ تعارفی کوچنگ کورس کا انعقاد 16 سے 18 جولائی کے درمیان کیا جائے گا. انگلش پریمیئر لیگ میں ساؤتھ ہیمپٹن نے نارویج سٹی کو شکست دے دی. نارویج میں کھیلے گئے میچ میں 13 نمبر پر موجود ساؤتھ ہیمپٹن نے آخری نمبر کی ٹیم میزبان نارویج کو یکطرفہ مقابلے کے بعد 3 گول سے ہرا دیا. دونوں ٹیموں کے درمیان پہلا ہاف گول سے خالی رہا. دوسرے ہاف میں ساؤتھ ہیمپٹن نے 5 منٹ کے وقفے سے 2 گول کر کے ریلیگیشن کا شکار نارویج کی ٹیم کو پریشان کر دیا. 49 منٹ میں ڈینی اور 54 منٹ میں سٹوئرٹ آرمسٹرانگ نے گول کیے. 79 منٹ میں نیتھن ریڈ مونڈ نے گول کر کے ساؤتھ ہیمپٹن کو فتح سے ہمکنار کیا. مینچسٹر سٹی اور میزبان ٹوٹنم کے درمیان مقابلہ 1-1 گول سے برابر رہا. 27 منٹ میں سٹیون نے گول کر کے ٹوٹنم کو برتری دلائی. تاہم 81 منٹ میں حریف ٹیم کو پینلٹی کک تھما دی گئی, جس پر مینچسٹر یونائیٹڈ کے برونو فرنینڈس نے کوئی غلطی کیے بغیر گول کر کے مقابلہ برابر کر دیا. پرتگال پریمیئر لیگ میں سپورٹنگ سی پی نے ٹونڈیلا کو 2 گول سے ہرا دیا. ٹونڈیلا کی ٹیم کوئی گول سکور نہ کر سکی. اسی کے ساتھ ہی کھیلوں کی خبروں سے اتنا ہی. اب آپ کے لیے چلتے ہیں مین ڈیسک کی طرف. شکریہ انیس. کھیلوں کی خبروں کے ساتھ ہی خبرنامہ پہنچا اپنے اختتام کو. مناظر حسین اور صدف علی خان کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے پی ٹی وی نیوز. پنجاب ہے, 5 سہانے دریاؤں کی سونی دھرتی جس میں عشق چھٹا دریا ہے. یہ خواب ہے اس دھرتی کے وارث شاہ نے ہی لکھی اور رانجے کی بنسی نے لاکھوں دل جیتے. یہ داتا کی نگری بھی ہے, میٹھے بولنے والے داتا جن کے در سے کوئی سوالی خالی ہاتھ کبھی نہیں جاتا. اس دھرتی کے لوگ غضب ہیں, پیار کی خاطر جان بھی دے دیتے ہیں ہنس کر. زندہ دل ہے اور ہنس مکھ ہے. یاروں کے سکھ ان کے سکھ ہیں, یاروں کے دکھ ان کے دکھ ہیں. ان کی محفل کھانے بن پوری نہیں ہوتی,
दस्तखान पे रंग बिरंगे खाने चुनकर, मेहमानों से खानों की तारीफें सुनकर खुश होते हैं। पेड़ों वाली मीठी लस्सी, गर्म पलाव, साथ कहीं चौपाल में नीला सुर्ख खलाव। दिल और दर्द के मीठे किस्से और किस्सों में प्यार बांटते दरवेशों की दरगाहें हैं। दरगाहों पर मेले ठेले, ढोल की थाप, सुरों के रेले। सब ज्वाबे बेले जंगल, सजे हुए यारों के दंगल। दूर कहीं रोही के दिल में पीलू पखियां, कोट मिथुन में इश्क तलाशें मिलकर सखियां। जिनकी अखियों से दरिया पानी भरते हैं, पास से गुजरे ऊंटों की खुशरंग कतारें, दिखलाती हैं टीलों पर भी रेत बहारें। चक्की की कुकू में लिपटी नर्म हवाएं, दूर तरंजन में मुतियारे कप्पे गाएं। इस धरती में खेत बहुत, खलियान बहुत है, इस धरती के लोगों में दहकान बहुत है। खेत तो हर दहकान का दिल है, और ये खित्ता पूरे पाकिस्तान का दिल है। पाकिस्तान के हर खित्ते की अलग है खुशबू, जुदा है रंगत, हर खित्ते के निराले जज्बे, नई मोहब्बत। हंसता बसता ये गुलदस्ता एक तोहफा है, ये उल्फत है, ये रहमत है, ये इज्जत, ये शान, यानी रब की एक नेमत है धरती पाकिस्तान। बॉर्डर पर पे होती है फायरिंग, गाँव में होती है, कई मतलब है आदमी जख्मी है, कई शहीद हुए हैं। इंडियन फायरिंग हुई मेरा इश्तियाल, मैं जख्मी हो गया, मेरा भतीजा शहीद हो गया। एक और आदमी था जो उधर बॉर्डर का रहने वाला था, वो बस सामने शहीद, उस मौके पर ही शहीद हो गया था। तो जो धमाका हुआ मैंने उठकर देखा, उधर टुकड़े भी और गर्दों को बाहर नजर आ रहा था। फिर मुड़कर देखा तो इधर ये बच्चा बेहोश पड़ा था, यहाँ लगी उसे और ये टांग फ्रैक्चर हो गई। तो फिर इसको देखकर भी अभी भूल गया, फिर मुझे भी जो दो टुकड़े लगे, तो फिर बाद इसे बटालियन में ले गए। मैंने समझा बहुत हो गया, वहाँ कुछ सांस ले रहा था, इन्हें रेफर किया गया रावलाकोट। तो मुझे कहा जाओ एक्सरे करा, मैं जी रह गया, जिन्हें एक्सरे कराया तो दो टुकड़े, एक तक उन्होंने वक्त निकाल दिया, एक टुकड़ा अभी इसमें अंदर ही नहीं। जब चाहे फैल कर देते हैं, हमारे कारोबार मुअत्तल हैं, तालीम इदारे मुअत्तल हैं, हम बाहर निकलने से बड़े मजबूर हैं, हम बाहर निकलते हैं वापस से आने की उम्मीद नहीं होती है।
सूरज ग्रहण के वक्त आसमान या सूरज की तरफ देखना बहुत खतरनाक होता है। साल 2020 का पहला सूरज ग्रहण पाकिस्तान में 21 जून को सुबह 8:46 से 2:34 तक जारी रहेगा। पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में 11:40 पर मुकम्मल सूरज ग्रहण होगा। ग्रहण के दौरान सूरज की तरफ देखने से मुकम्मल परहेज करें। चश्मा लगाकर या किसी और चीज के जरिए भी सूरज की तरफ बिल्कुल ना देखें। सूरज ग्रहण आपकी आंख के पर्दाए बसारत और नूर को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा सकता है। याद रखें, इस नुकसान का कोई इलाज नहीं। सिर्फ परहेज से ही आप खुद को और अपने प्यारों को महफूज रख सकते हैं। एहतियात कीजिए।